यार ये इंस्टाग्राम डिलीट करना पड़ेगा, मन भटक जाता है बहुत जल्दी। तो 90K का पीसी बिल्ड मेनली प्रोडक्टिविटी के लिए, प्रीमियर प्रो, आफ्टर इफेक्ट्स जैसे सॉफ्टवेयर आपको यूज करने हैं, तो उसके लिए मैं एक एक करके कंपोनेंट्स बताता हूँ। आओ मेरे पीछे। सबसे पहले सीपीयू Ryzen 5 7600। मैं चाहता तो इंटेल की तरफ जा सकता था, 13400 की मल्टी कोर परफॉर्मेंस इससे ज्यादा है और उसके पैसे भी कम है, लेकिन फिर मेरे को मदरबोर्ड के लिए पैसे बढ़ाने पड़ेंगे, फिर बजट 90K से ऊपर चला जाएगा। लेकिन अगर आप कर सको, मतलब थोड़े पैसे बढ़ा सको, तो 13400F के साथ ही आप बिल्ड करो मदरबोर्ड। MSI B650 गेमिंग प्लस वाईफाई। मैंने पहले भी ये मदरबोर्ड रिकमेंड किया है, बढ़िया मदरबोर्ड है, लेकिन जब मैंने स्क्रीनशॉट लिया था तो इसकी प्राइस कम थी, अब थोड़ी सी बढ़ गई है। रैम वही आपको 32GB यूज करनी चाहिए, क्योंकि आफ्टर इफेक्ट जो सॉफ्टवेयर है वो थोड़ा सा रैम हंग्री है। KX-E3NY ये आपके लिए था। देखो, प्रोडक्टिविटी के लिए आपको रैम और VRAM दोनों चाहिए होती है, तो ग्राफिक कार्ड भी मैंने ऐसा चूज किया है जिसमें ज्यादा VRAM हो, मेरे को कमी ना पड़े। तो 12GB की VRAM के साथ RTX 3060, आप इसमें AI वगैरह का काम भी आराम से कर सकते हो। PSU में सोच रहा था कि कम प्राइस में मेरे को गोल्ड सर्टिफिकेशन मिल जाए और मॉड्यूलर का प्रीमियम ना देना पड़े, तो मैंने PM650D चूज किया है। मैं पिछले 1.5 साल से डीपकूल की PSU यूज कर रहा हूँ, मेरे को कभी कोई प्रॉब्लम PSU और SSD के साइड से नहीं हुई, इसीलिए मैं WD की SSD भी रिकमेंड करता हूँ और आज भी करूंगा। WD Black 850X 1TB वाली Gen 4 SSD 73 Mbps की स्पीड के साथ। तो सारे कंपोनेंट्स हो गए, आपके पास जितने पैसे बचे हैं उसमें से आप एक कैबिनेट देख लेना, और ऐसा कैबिनेट लेना जिसमें वायर मैनेजमेंट वगैरह ढंग से हो जाए। एक वीडियो में बनाऊंगा कि कैबिनेट लेते वक्त आपको क्या क्या देखना चाहिए। तो बस हो गया आज का। अभी चीजें थोड़ी ठीक नहीं चल रही हैं, पहले मैंने डेली वीडियोस के लिए बोला था, लेकिन फिर पीसी खराब हो गया मेरा, फिर पीसी को सही किया, फिर फ्लो टूट गया मेरा, इंस्टाग्राम तो है ही बेकार चीज। अब कल से वापस ट्रैक पे आने की कोशिश करते हैं। I'll see you in the next video. Bye.